हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो आपको बताने वाला हूँ ट्रीटमेंट वो है हमारे कान से रिलेटेड। कान में कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं जैसे कान में से आवाज़ आना, जिसको हम टिनिटस बोलते हैं। टिनिटस जो प्रॉब्लम है वो इतनी इरिटेटिंग होती है, जिसके कान में से आवाज़ आती है उसको हर वक्त ऐसा लगता है जैसे कि कोई कान में घंटियाँ बज रही हैं, कहीं से शोर आ रहा है, इधर उधर से कहीं सब कुछ शांत होता है लेकिन उसको कान में ऐसा लगता रहता है जैसे घंटी बज रही है कहीं, या कुछ जैसे कोई गाड़ी स्टार्ट हो रही है, इस तरह की आवाज़ें आती रहती हैं कान में। तो ये होता क्यों है? इसकी कई वजह होती हैं। कई बार कई बीमारियों का साइड इफ़ेक्ट होता है, कई बार कोई संक्रमण, कोई इन्फेक्शन होता है, उसके बाद इससे ये स्टार्ट हो जाता है। जो कई बार क्या होता है कि कोई चोट लग गई सिर में या गर्दन में, उसकी वजह से भी हो जाता है, या बचपन से भी कई बार किसी किसी को ये प्रॉब्लम होती है। तो मेनली जो प्रॉब्लम ज़्यादातर होती है वो इन्फेक्शन होती है, या फिर कान में शुरू में कोई ऑपरेशन कराया या कोई दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट हुआ है, उससे भी बहुत ज़्यादा होता है। तो आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ, आज एक मुद्रा के थ्रू मैं इसका ट्रीटमेंट देने वाला हूँ आपको। वो मुद्रा आप दिन में सुबह के टाइम सिर्फ 15 मिनट करो और रात के टाइम 15 मिनट करनी है आपको उससे बहुत आराम मिलेगा, बहुत फ़ायदा होगा आपको उससे। जो टिनिटस, जो कान में आवाज़ आने की प्रॉब्लम थी, उसमें काफ़ी आराम आना शुरू होगा। तो आइए आपको मैं बताता हूँ कि हमारे को कौन सी फिंगर्स को कहाँ पे यूज़ करना है। ये देखिए आप, ये थंब जो हमारा ये सूर्य होता है, ये अग्नि अग्नि का काम करता है। ये वाली फिंगर जो ये मध्यमा है, मध्यमा फिंगर को हम इस तरह से अपने थंब के नीचे जो है बेस में यहाँ पर लगा लेंगे, और बाकी फिंगर्स को हम सीधा रखेंगे। ठीक है, ये जो हमारा थंब है, इसमें हम मध्यमा को इस तरह से इसके थंब के बेस में लगा लेंगे और बाकी फिंगर्स को हम सीधा रखेंगे। इसी तरह दूसरे हाथ में भी हम इस तरह से मध्यमा को थंब के नीचे वाले हिस्से में जो बेस होता है वहाँ पर लगा लेंगे और बाकी फिंगर्स को सीधा रखेंगे, और इसको आराम से हम घुटने के ऊपर एक मुद्रा में, और सांस को हमें धीरे धीरे सांस को लेना है और धीरे धीरे सांस को छोड़ना है। कोई जल्दी इस तरह नहीं करना है, इस तरह कोई जल्दी नहीं करनी है सांस को, कोई जल्दी अपना ध्यान सिर्फ सांस पे लगाए रखना है, और सांस को तेज अंदर बाहर नहीं करना है। नॉर्मल जो सांस लेते हैं आप उसको, लेकिन सिर्फ डीप आप ब्रीथ करेंगे, एक लंबी सांस लेंगे और लंबी सांस छोड़ेंगे। बिल्कुल आराम से एक मेडिटेशन की मुद्रा में आप इस तरह से अपने घुटने पे रखकर इसको इस तरह से बैठ जाएंगे, और 15 मिनट बाद इसको आप हटा देंगे। आप इसको, अगर आपके पास टाइम नहीं हुआ है, आप सुबह इतना टाइम नहीं दे सकते, तो आप इसको किसी भी पोजीशन में बैठ के भी कर सकते हैं, उसमें भी इसका फ़ायदा आएगा आपको। तो इसको आप दिन में 2 बार ज़रूर कीजिए। अगर आपको ये प्रॉब्लम परेशान कर रही है, या कानों में और कोई दिक्कत भी आ रही है, तब भी इसको आप यूज़ कीजिए, ये बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी आपको। तो इस मुद्रा को कर आप अपनी भी इस प्रॉब्लम को सही करें, और जिसको भी ये प्रॉब्लम है या जिसको भी आप जानते हैं जिसको ये प्रॉब्लम है, तो इसको उसके साथ शेयर करें, जिससे कि उसके भी ये दिक्कत ख़त्म हो सके। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।